हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक राजरीज एकेडमी। आज की वीडियो में मैं बताऊंगा आपको कि अपने Realme 5 मोबाइल में रिंगटोन कैसे सेट करें। सिंपली आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको सेटिंग के ऑप्शन में जाना है। सेटिंग के ऑप्शन में जाने के बाद साउंड एंड वाइब्रेशन के ऑप्शन पे जाना है। तो साउंड एंड वाइब्रेशन में चला गया मैं। इस पे जाने के बाद आपको दिख रहा होगा मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन, अलार्म वॉल्यूम। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, रिंगटोन के ऑप्शन पे आना है। रिंगटोन मैसेज ट्यून लिखा है, रिंगटोन पे जाना है पहले। रिंगटोन में जाने के बाद जो आपके नीचे इसमें से भी कर सकते हैं, जो मोबाइल की तरफ से रिंगटोन आती है, इससे भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। या फिर आपको अपनी मनपसंद करनी है तो सिलेक्ट फ्रॉम फाइल्स में जाना पड़ेगा। सिलेक्ट फ्रॉम फाइल्स में जाकर देख सकते हैं तो कितनी सारी अपनी मोबाइल की सेव की हुई गाने आ चुके हैं, रिंगटोन आ चुकी है। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, इसमें से आपको कोई भी करना है। तो अब मैंने ज़्यादा करना है वाले, तो जो सेट हो चुकी है रिंगटोन, तो कुछ नहीं करना था। और वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।